रंग होली के इस लफ्ज मात से ही मन मिजाज पर फगुनाहट छाने लग जाता है। प्रकृति भी एक रंगरेस की तरह वातावरण में रंगोली रचने लगती है। जीवन में जितने रंग उतने ही उमंग तरंग। रंग का एक अर्थ रौनक, दूजा आनंद और तीजा उत्सव है। मगर अक्सर हम इस आनंद के उत्सव में जाने अनजाने कुछ ऐसी गलतियां बेवकूफियां कर जाते हैं जो इस पर्व को बदरंग बना देती है। शायद यही वजह है कि कई लोग इस बेहद खुशनुमा पर्व से भी दूरी बनाने लगे हैं। उनके लिए खासकर खान पान तक ही सीमित रह गया है पर्व। फिर हम और आप क्या करें जिससे कि सामाजिक समरसता पर पर्व बरकरार रहे और हमारे जीवन में खुशियों का रंग यूं ही घुलता रहे। तो होली केवल रंगों का त्यौहार नहीं बल्कि आपसी समरसता और सामाजिक पर्व भी है। तो इसे हमें उसी तरह मनाने की ज़रूरत है ताकि समय के साथ इसमें कोई बदलाव ना रहे। और बात करें अगर खान पान की, तो हम इस त्यौहार को सभी गिले शिकवे भुलाकर एक दूसरे के साथ मनाते हैं और इससे न केवल मन के बचे खुचे मैल रंगों में धुल जाते हैं बल्कि शाम को एक दूसरे से खुलकर हम प्रेम और प्यार के वातावरण में गले भी मिलते हैं। होली के इस अवसर में हम स्वाद का भी जायका लगाते हैं। बिना स्वाद के यह संभव ही नहीं है। स्वाद चाहे दही बड़े का हो या फिर मालपुए का या फिर गुजियों का, जुबान पर चढ़ने से पहले इसकी पहचान हो जाती है। प्रभात